हाय गाइस, फाइनली हम आ गए। देखो उधर कितना सुंदर नज़ारा है। पानी के नीचे तक भी देखो गाइस, कितना कितना सुंदर दिख रहा है। पानी के नीचे तक भी देखो देखो गाइस। इसका अंदर क्या साउंड होता है वो आप लोगों को दिखाएंगे हम इस 4000 के लाउड स्पीकर से। देखो तो हम आप इसको पानी के अंदर देंगे गाइस। 1 1 2 3 स्टार्ट गो। देखो गाइस, हमने इसको दे दिया। हम इसको आप लोगों को दिखाएंगे। तो देखो गाइस, देखो इसके अंदर पानी का क्या हलचल शब्द उठा रहा है वो आप लोगों को दिखाएंगे हम। यहाँ से देंगे। देखो गाइस, उधर 1 2 स्टार्ट गो। तो गाइस, पानी के अंदर के जो साउंड वो आप लोग सुन गए हो, कैसा अजीब साउंड होता है। ये हमारा ब्लूटूथ डिवाइस है, इससे वो साउंड हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। तो आप लोगों को सुनाने के लिए हमने इतने कष्ट कर रहा है। प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना गाइस। लाइक एंड सब्सक्राइब में कोई पैसा वैसा नहीं लगता। आप लोग प्लीज़ हमको सपोर्ट करिएगा। आप लोग सपोर्ट करेगा तो हमारे नए नए वीडियो आप लोगों के पास आ जाएगा। गेते गेते सब्सक्राइब और प्ले। जय हिंद, जय भारत। मिलेंगे अगले वीडियो में। तो